तो जैसा कि आप सभी को पता है, अभी मुंबई में कैसी वातावरण चल रही है, जिसकी वजह से आप सभी को अपने स्वास्थ्य का ध्यान देना चाहिए। तो आज की वीडियो में मैं आप सभी को बताने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान दे सकते हैं। आप ही घर पर बैठे बैठे इस सूप का इस्तेमाल कीजिए, जिसकी वजह से आपको सर्दी, खांसी, बुखार और बहुत सारी ऐसी बीमारियां जिससे आपको इससे बहुत अच्छा राहत मिलेगा। तो आपको बता देना चाहूँगा, जैसा कि आप सभी जन जानते हैं कि इस वक्त मुंबई में बहुत सारे केसेस देखे जा रहे हैं एंड वो सब केसेस के बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे। हम आपको सिर्फ इस वीडियो के अंदर ये बताएंगे कैसे आपके गले में किसी भी तरह के मतलब बोलते हैं ना कि जब खांसी होती है तो गले के अंदर खराश जैसा लगता है आप सभी को, और बहुत सारी जैसे कि सर दर्द, तकलीफ, अपने गले के अंदर जो खराश होती है, खांसी होती है, दर्द होता है गले के अंदर। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको एक सूप बताऊंगा कि जिसकी वजह से आपके गले के अंदर जो भी दर्द होगा वो बहुत ही आसानी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें रखी हैं, आपको इसी चीज़ का इस्तेमाल करके वो सूप को बनाना है। जैसा कि आप सभी जन देख सकते हैं कि इस वक्त मेन चीज़ ये है, ये सेंग बोलते हैं इसे। आपको मार्केट में कहीं पे भी अवेलेबल मिल जाएगा, बहुत आसान तरीके से मार्केट में मिलेगा। तो इसके पीसेस को कट कर लेना है कुछ इस तरीके से, और आपको पुदीना लेना है, टमाटर लेना है, और हल्दी लेना है, और ये नमक है, और ये लहसुन, और ये काली मिर्च, और ये अदरक। तो इन सब को क्या करना है, इन सब को एक मिक्सअप करना है और बॉईल करना है इसको पानी के अंदर। बॉईल होने के बाद आपको आगे धीरे धीरे सब बताएंगे। बॉईल करने के बाद पहले अपने को क्या डालना रहेगा, तो अभी जैसा कि मैंने बोला कि आपको अदरक लेना है और अपना ये मतलब तीनों को मिक्सअप करके इसका एक पेस्ट बना लेना है आप सभी को। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपने को ये अदरक को इसके अंदर डालना पड़ेगा, एंड उसके बाद अपने को लहसुन और फिर काली मिर्च, तीनों को कुछ इस तरह का रहेगा, अब देख लेना मार्केट में मिल जाएगा आपको भी। फिर इस तरह से इसका एक पेस्ट बना लेना है। पेस्ट बनाते बनाते बहुत टाइम हो जाएगा, तो फिर इसको पेस्ट बनाने के लिए नॉर्मली इसको लेके तो पेस्ट बना लेना है। और फिर जो सेंग है इसका एक पीस लेना है, पीस कटिंग करके रखना है। टमाटर का भी पीस कटिंग करके रखना है, अपना धनिया भी, और ये नमक है, और ये अपना हल्दी है। तो फिर आगे की रेसिपी आपको उधर देखने मिलेगी। इसके बाद नॉर्मली ज़्यादा कुछ नहीं करना रहेगा आप सभी को, सिर्फ और सिर्फ बॉईल करना रहेगा। जिसके तो अभी जैसा कि बताया था कि बॉईल करने के लिए अपने को 3 ग्लास पानी डालना पड़ेगा, एंड उसके बाद अपने को जितनी भी चीज़ें थी, टमाटर, सेंग, धनिया, कोतमीर, जितनी भी चीज़ें थी सबको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद इसको 15 से 20 मिनट तक उबालना है। उबालने के बाद ये आपको रेडी मिलेगा, उसके बाद आप इसको पी सकते हैं। तो अभी उबलने के बाद इसका रिज़ल्ट देखते हैं, ठीक है। तो फिर पहले इसको उबलने देते हैं, फिर उसके बाद जो भी रिज़ल्ट आएगा मिलेगा। कम से कम इसको 15 से 20 मिनट तक इसको बॉईल कीजिए, जिसकी वजह से जो भी इसके अंदर की मटेरियल्स रहेंगे वो आपको बाहर देखने मिलेंगे। जिसकी वजह से नेचुरल सूप मिलते हैं जो बाहर मार्केट के अंदर, उसका एक पेस्ट आपको इसके अंदर देखने मिलेगा, और इसका सेम सूप की तरह देखिए। तो अभी सूप हमारा बनके रेडी है, एंड अभी आपको क्या करना है, सूप जो रहेगा वो एक साइड में रखना है, और आपका जो सेंग रहेगा उसको एक साइड में रखना है। जिस वक्त आप सूप को पियोगे उस वक्त एक वाटी में आप सूप को ले लेना और सेंग को साइड में रखना। सेंग को चूसते रहना और सूप को पीते रहना, और सूप जो रहेगा गर्मा गर्म पीते रहना, जिसकी वजह से आपको गले के अंदर असर देखने मिलेगा। बस इस वीडियो के अंदर इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट में बताइए कि आपको सूप
सूप कैसा लगा है और लाइक करते हुए इस वीडियो को शेयर कर देना। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।